गाइस मैंने अपना ब्लॉगिंग सेटअप पूरा चेंज कर दिया। बाकी यार रुको यार, इधर से पहले निकल लेते हैं फिर अच्छे से स्टार्ट करेंगे। तो हेलो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो यार अभी हम इस वक्त पर निकल रहे हैं क्योंकि मैंने अपना मोटो ब्लॉगिंग का सेटअप पूरा चेंज कर दिया। माइक का पोजीशन, माइक जिस चीज़ पर मैं लगाता था उस चीज़ का भी पूरा हुलिया मैंने गाइस पूरा चेंज कर दिया। और बाकी यार अभी शाम के 6 बज रहे हैं और यार ऐसे थोड़ा सा टहलने के लिए निकल गया यार मैं भी, क्योंकि आज पूरा टाइम मैं घर पे ही था। सो के उठा, वीडियो के लिए एडिटिंग किया। और गाइस यार बाकी यार कल राइड से आने के बाद मेरा एकदम तबीयत ख़राब हो चुका था, थोड़ा सा बुखार जैसा भी हालत हो गया था मेरा, क्योंकि यार मैं राइड से पहले पूरा टाइम में सोया नहीं, पूरा रात में सोया नहीं। आपका पहले मैंने वीडियो एडिटिंग किया और कुछ फ़ोटोज़ भी थे यार एडिट करने के लिए, उन सबको भी कंप्लीट कर दिया। फिर जाके जब मैंने टाइम देखा तो यार सुबह के 6 बज चुका था। तो यार इसीलिए मैं सोचा कि अभी अगर सो गया तो फिर मैं मॉर्निंग राइड पे नहीं जा पाऊँगा। और यार मेरे लिए बहुत ज़रूरी था यार राइड पे जाना, तो इसीलिए हाय हाय मैं चला गया। बाकी यार पता नहीं क्यों मुझे सांस लेने में थोड़ा सा परेशानी हो रहा है। यार ये जाने नहीं दे रहा है मुझे। गाइस ऐसे करके ब्लॉगिंग थोड़ी होगा यार, जाने नहीं दे रहा ये बंदे। चलो आए बोलते हैं भाई। बाकी का यार गाइस मैंने अपना ब्लॉगिंग सेटअप पूरा चेंज कर दिया। बाकी यार साउंड कैसा आ रहा है बताना। आई होप पहले से बेटर आ रहा होगा। आपका विंड भी रिडक्शन हुआ है शायद। बाकी गाइस देखो यार मज़ा तो आना चाहिए भाई, क्योंकि मैं वीडियोस पे साउंड बाइक का साउंड देना चाहता हूँ। देखो यार बाकी यार गाइस आज ये ब्लॉग एकदम मैंने ब्लॉग तो नहीं होगा यार, जस्ट राइडिंग वीडियो होगा ये। अचानक ही चालू कर दिया यार। अरे देखो देखो मामू लोग है। मज़ा आ रहा है गाइस।
यार गाइस राइड एंजॉय करो। आए हाय राइड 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 आए। और यार गाइस आज मैं आप लोग को नाइट व्यू भी दे रहा हूँ यार, जाम हो गया है। तो ये रहा सिटी का नाइट व्यू। बाकी यार गाइस आप लोग बताना यार वीडियोस कैसा लगता है यार आप लोग को। आज गाइस यार ब्रह्मपुत्र कार्निवल पे यार पापोन आने वाला है। हमें यार टिकट ही नहीं मिला यार, नहीं तो यार उधर जाते हम लोग भी। चलो कोई ना। इस साइड पे तो हम जाने नहीं वाले क्योंकि यार वीडियो पे आप लोग देख ही रहे हो यार कितना ज़्यादा जाम हो रखा है यार। इधर अगर गए तो फिर 2 घंटे से पहले हम घर नहीं पहुंचेंगे। मैंने मम्मी को बोला कि यार मैं जाके आ रहा हूँ, थोड़ा सा जस्ट ऐसे वीडियो शूट करके आ रहा हूँ मैं। तो यार तबीयत भी थोड़ा सा ख़राब है तो इसीलिए यार ज़्यादा दूर भी मैं नहीं जा रहा। और ये जाम पे चलाना तो अभी मेरे लिए तो इम्पॉसिबल है क्योंकि यार बहुत ज़्यादा गर्मी, तो गर्मी उसको छोड़ ही दो यार। और लोग इधर से घुसाएगा उधर से घुसा देता है भाई, बोलो ही मत। मतलब लोगों को थोड़ा सा जगह मिलना चाहिए। वो भाई आँख बंद करके घुसा देगा यार, पीछे वाला गाड़ी क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है उनको फ़र्क नहीं पड़ता है। उनको बस क्या है जगह मिले तो फिर यार लगा दो गाड़ी, बाकी वो पीछे वाला संभाल लेगा जो करना है। तो यार इसीलिए एक्सीडेंट का ख़तरा भी बढ़ता है। और भाई उधर से कौन जाएगा, उधर जाने के बाद उधर और फिर से अटकना ही पड़ेगा। तो उससे अच्छे इधर से निकल दो। ये देखो इधर पे ऑलरेडी जाम हो चुका ही है, तो यार इधर से जाएंगे अपन लोग। चलो यार पेट्रोल अभी हम लोग का फुल है, फ्यूलिंग का ज़रूरत तो है नहीं। चलो यार गाइस एम्बुलेंस से जाने देते हैं। ऐसे अगर एम्बुलेंस दिखो तो यार जाने दो उनको। जो है सो है, हम ऊपर से जाएंगे।
यार मुझे पता ही नहीं चला मेरा कैमरा वो रखा है यार, कितना मस्त सीन आने वाला था उधर। शिट यार, चलो यार जितना भी सीन आया मैं यार वीडियो पर यार डाल दूंगा। बाकी यार शिट यार, मुझे देखना चाहिए था कैमरा पे। धत एकदम क्या मस्त क्लिप आने वाला था यार उधर। चलो यार अब कर भी क्या सकते हैं। बाकी यार आगे भी ट्रैफिक है तो हम आगे नहीं जाएंगे, हम इधर से घूमेंगे अभी घर की तरफ। तो यार गाइस, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना यार, और वीडियो को लाइक करो, एक कमेंट करो यार प्यारा सा। बाकी यार आप लोग का लाइक और व्यूज़ एंड सब्सक्राइब मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है, और यार मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है लाइफ पर। तो एनीवेज गाइस, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो यार एक लाइक करना, एक कमेंट करना यार प्यारा सा, और चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और बाकी यार मिलते हैं किसी और दिन एक नए वीडियो के साथ। और बाकी तब तक टेक केयर, राइड सेफ, स्टे सेफ। चलो बाय बाय। इधर से जाएंगे अभी। देखे रहो, सुन रहे हो गाइस। चलो यार बाय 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 बाय। चलो यार बहुत आप लोगों को पका लिया। चलो बाय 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 बाय। रखो अभी वीडियो। बाय बाय बाय। जाओ जाओ।